आछू आछू आछू। अब्दुल बारी, तुमने 4 बार छींके और मैं कब से इंतजार कर रही हूँ। जब भी छींको तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो। हाँ, वो तो मैंने मन में कहा। अरे जब भी छींको तो थोड़ा जोर से अल्हम्दुलिल्लाह कहो। जब तुम अल्हम्दुलिल्लाह कहते तो मैं यरहमुकुल्लाह कहती, लेकिन तुम्हें अल्हम्दुलिल्लाह कहते सुना ही नहीं। तो क्या तुम बिना सुने नहीं कह सकते हो आपा? नहीं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो अल्हम्दुलिल्लाह कहे उसी को जवाब दो। आपा, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहते हैं? क्योंकि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। ठीक है। आछू, अल्हम्दुलिल्लाह।